हेलो एवरीवन। आज मैं आपके साथ ऐसी पिन्नी लड्डू की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो बहुत ही हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर है। तो चलिए इसे बनाने का प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में डालूँगी 1 कड़छी देसी घी। जैसे ही घी हल्की सी गर्म हो जाए फिर इसमें ऐड करेंगे 2 कटोरी मखाने। मखानों को लो मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए अच्छे से क्रिस्प कर लेंगे। तो मखानों में कैल्शियम काफ़ी मात्रा में होता है और ये हड्डियों को मजबूत करता है, साथ ही ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है और हमारे डाइजेशन सिस्टम को भी ठीक करता है। इसलिए मैं इस रेसिपी में मखानों का यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए एक तोड़ कर दिखाती हूँ। मखाने हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, ये डन हो चुके हैं। इसे निकाल कर ठंडा कर लेंगे। सेम कढ़ाई में फिर से 1 कड़छी घी ऐड करूँगी। घी हल्की सी गर्म हो जाएगी फिर इसमें ऐड करूँगी 50 ग्राम गोंद। गोंद को लो मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे, हाई फ्लेम पर बिल्कुल मत भूनिएगा वरना ये ऊपर से पक जाएगी और अंदर से कच्ची रहेगी और आपके दांतों में चिपकने लग जाएगी। तो देखिए इस तरीके से लो मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए गोंद को पॉप अप कर लेंगे। तो गोंद का इस्तेमाल इस रेसिपी में इसलिए कर रही हूँ, इसे पुरानी से पुरानी खांसी, जुकाम, इन्फेक्शन जैसी समस्याओं से हमें आराम दिलाती है और हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करती है। तो गोंद हमारी डन हो चुकी है, इसे भी निकाल लेंगे। सेम कढ़ाई में आधी कटोरी बादाम और आधी कटोरी काजू डालकर इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। ऐसा करने से ड्राई फ्रूट का फ्लेवर भी अच्छे से निखर कर आता है और हमारा जो पिन्नी है ना उसकी सेल्फ लाइफ भी काफ़ी बढ़ जाएगी। ड्राई फ्रूट भी हमारे डन हो चुके हैं, इसे भी निकाल कर ठंडा कर लेंगे। तो देखिए अब हम सेम कढ़ाई में फिर से ऐड करेंगे 4 कड़छी के बराबर देसी घी। 4 कड़छी देसी घी ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे 2 कटोरी आटा। हल्की सी घी गर्म हो जाए फिर इसमें हम आटा ऐड करेंगे। तो आटे को ऐड करने के बाद हम इसे लो मीडियम फ्लेम पर आटे को भूनेंगे। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा फ्रेंड कि आटे को लो मीडियम फ्लेम पर ही भूनिएगा, जिससे आटा हमारा अंदर तक अच्छे से पक जाए और इसका अच्छे से फ्लेवर निकल कर आए। तो जो छोटी छोटी ढेलियाँ होती हैं उसे भी तोड़ते हुए इस तरीके से आटे में मिक्स करते जाएंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। जब हम आटा शुरू में डालते हैं ना तो हल्का सा चिपचिपा सा लगता है, लेकिन जैसे जैसे ये भूनता जाता है ना तो ये खिला खिला सा हो जाता है। यही इंडिकेशन होता है कि आटा हमारा अच्छे से पक रहा है। तब मैं इस स्टेज पर इसमें ऐड करूँगी आधी कड़छी देसी घी। तो मैंने एक बार में घी ऐड नहीं किया है, जैसे जैसे मुझे रिक्वायरमेंट लगती जाएगी मैं इसमें घी ऐड करती जाऊँगी। तो आधी कड़छी घी ऐड करने के बाद मैं फिर से इसे भूनूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इसे चलाते हुए इसी तरीके से भूनेंगे। मैंने आपके साथ हल्दी वाली लड्डू की रेसिपी शेयर की थी, आपने उसे बहुत प्यार दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए फ्रेंड, मैंने ड्राई फ्रूट जो फ्राई किए थे उसे भी हल्का सा चॉप कर लूँगी और ये गोंद को ग्लास की हेल्प से इस तरीके से क्रश कर लूँगी। मिक्सी पे नहीं पीसूँगी। इस तरीके से क्रश करने से क्या होता है ना कि इसका फ्लेवर जो मुंह में आता है ना बहुत अच्छा लगता है, जो बाइट आती है मुंह में वो बहुत अच्छी होती है। तो इस तरीके से सारे गोंद को मैंने क्रश कर लिया है। अब हम अपने आटे को भी चेक कर लेते हैं। तो आटे को देखिए मैंने लो मीडियम फ्लेम पर इसे छोड़ दिया था और अभी इसे फिर से चलाते हुए कुछ देर और भून लूँगी। तो फ्रेंड, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखिए आटा हमारा अब अच्छे से भुन चुका है और ये देखिए बिल्कुल खिला खिला सा। मैं इसमें ऐड करूँगी मगज, ये हमारे दिमाग को तेज करते हैं फ्रेंड। साथ ही आधी कटोरी किशमिश। किशमिश मैं इस स्टेज पर डाल रही हूँ, ये आटे के साथ ही पक जाएगी, क्योंकि पहले मैं नहीं डाली क्योंकि ये जल सकती थी। साथ ही आधी कटोरी मैंने सूखा नारियल यूज़ किया है, इसे ग्रेट कर लिया था अच्छे से। साथ ही हमने चॉप किए हुए जो ड्राई फ्रूट थे हमारे उसे ऐड कर दिया है। इसके साथ ही ऐड करूँगी मखाने, इसे मैंने मिक्सी में पीस लिया है। और इसके साथ ही गोंद जिसे हमने क्रश किया था। सारी चीज़ों को अच्छे से डालकर मिक्स करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड,
अब इसके साथ ही ऐड करूँगी इसमें गुड़। मैं एक बार में गुड़ ऐड नहीं करूँगी, पहले मैंने आधी कटोरी गुड़ ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो मैंने जिस कटोरी से आटा लिया था ना, उसी कटोरी से मैंने गुड़ ऐड किया है। आधी कटोरी पहले मैंने गुड़ ऐड किया उसी कटोरी से, और इसके साथ ही 1 कड़छी देसी घी भी ऐड कर दी है। घी को डालने के बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब गुड़ अच्छे से मिल जाए फिर मैं आधी कटोरी गुड़ इसमें और ऐड करूँगी। अगर ठंड का टाइम होता तो मैं इसमें सौंठ का पाउडर भी डालती, बट ये गर्मियों के लिए बना रही हूँ तो इसलिए सौंठ का पाउडर इसमें यूज़ नहीं करूँगी। मगज मैंने इसलिए इसमें डाले हैं क्योंकि दिमाग को तेज करते हैं और इससे हमारे बाल लंबे और घने होते हैं, और इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए हम इसे गर्मियों में यूज़ कर सकते हैं। देखिए आधी कटोरी मैंने इसमें गुड़ और ऐड कर दिया है। हमने इसमें चाशनी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, ताकि हमारी जो पिन्नी है ना उसकी सेल्फ़ लाइफ काफ़ी लंबी रहे। तो 3 महीने तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, ये मेरी गारंटी है। तो देखिए इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं आपको दिखाती हूँ चेक कैसे करें। तो ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लीजिए, ये देखिए ये बंध रहा है ना, इसका मतलब ये डन है। इसे निकाल कर हल्का सा ठंडा कर लीजिए, और जितना आप हाथों में सह सकते हो ना उतना गर्म जब रहे तब उस तरीके से इसे लेकर हल्का हल्का सा इस तरीके से लेकर और इसकी पिन्नियाँ बांध लीजिए। तो देखिए मैं इस तरीके से अपनी सारी पिन्नियों को बांध लूँगी। तो फ्रेंड अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये देखिए सारी पिन्नियाँ हम इसी तरीके से बांध लेंगे। थैंक यू।